वैसे अपने एआई भक्ति भजन कभी ठीक से सुना नहीं होगा। अगर अपने इस एआई भजन को सुन लिया तो अब प्रेमानंद जी महाराज के भक्त हो जाएंगे। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। उनकी वाणी मीठी जैसी बरसे अमृत धारा, भक्ति की राह दिखाते हैं, मन को दे विश्रांति। सत्संग उनका सुनते ही जगती प्रेम की ज्योति। हर श्वास में नाम तुम्हारा, जीवन हो प्रकाशमणि। दया करो गुरुवर मेरे, मन रहे सदा निश्चल। बस सेवा का भाव। प्रेमानंद जी कृपा करो, बन जाऊं मैं प्रभु दास। संग तुम्हारे चलो सदा ही मिटे अज्ञान का काल। तेरी चरण शरण में गुरुवर मिलता सच्चा